दोस्तों, हमारी स्कूल बस गई स्कूल जा रही है। हाँ, ये देखो दूसरी टांग गई ऊपर अटैक करने के लिए। और ये गाड़ी गई अपनी घर। और ये टैक्सी गई सबको लेने के लिए। ये कर लिए। ये ले हमारी टैक्सी। चलो थोड़े से और गाड़ियां बनाए। ये उड़ रही है। हमने बोला हम गाड़ियां बनाएंगे और ये गाड़ी बन गई है। देखो दोस्तों, अब हम बनाएंगे गाड़ी। अंकल आ गया। क्या डाल रहे हो? ब्लॉक रोज डाल रहे हो? पेपर वन तो भेज देता। पेपर वन देखो बड़ी बड़ी कार बन रही है। ये देखो दोस्तों, अब ये हम बनाएंगे दूसरे कार। क्या बनाया है? अब हम बना रहे हैं नई गाड़ी। ऊपर से हम लगाएंगे ये तो टांग कर डाली है। अब हमने गाड़ी बनाई चिपकने वाली। मैं आता तुम्हें उठाना है कालिया से। चलो अब हमने बनाई नीली कार। ये हम चिपकाएंगे इधर और लगाएंगे यहाँ। ये देखो हमारी अब बन गई कार। ये देखो हमारी बन गई कार। सुपर कार बन गई हमारी। अब यहाँ पे एक दूसरे चीज लगाने हैं अभी। अब हम बनाएंगे स्कूल बस। बड़ी बड़ी स्कूल बस। और ऊपर से होंगे डिस्प्ले बेल्स। स्कूल बस के दूसरे बेल्स होंगे। और दोस्तों स्कूल बस अब तैयार हो रही है। अब हम लगाएंगे इसे यहाँ पे। तो मैंने ब्लॉक लगे होते तो कच्चा बन गया। ऐसे तो मैंने पली लगाती है। ऐसे तो काली होके नीचे देखो दोस्तों। अब हम लगाएंगे ये तो ये तो केले है। वाव वाव तो ये लो अपनी बाबा की गाड़ी। अरे नहीं, और हम लगाएंगे और कुर्सियां। यहाँ पे ड्राइवर बैठा है। यहाँ पे ड्राइवर कार चलाएगा। और हम बना रहे हैं एक नीली कार। इधर दोनों बैठे हुए हैं बंदे। इधर बंदे बैठे हुए हैं।
इधर से एक और गाड़ी आ गई। इधर भी एक का बंदा। क्या बोला टोटो? चाचा अब हम गया है रिवाइवर के कुर्सी। अब सारे बंदे बैठ के और बातें करेंगे। और हमारी गाड़ी बन गई और हमें इसकी ब्रिज अभी लगानी है जब आज पानी ज्यादा आए बारिश का। चलो अब हम ब्रिज लगाए ऊपर वाली। पापा भी रुको। अब हम इस कार को ले जाते हैं। ये देखो हमारी नई गाड़ी ब्रिज में ले जाए। ये देखो बहुत पावरफुल है गाड़ी। इसके दूसरे भी पहिए लगे हुए हैं। इससे भी बहुत लंबी। गड्ढे के अंदर से भी गुजर गई थी। अरे नहीं बारिश आ गई। खिड़कियां बंद कर देते हैं। दोस्तों इधर भी एक बंदा बैठा है। रिवाइवर बैठा है इधर। ऊपर गाड़ी चला रहे रिवाइवर। टोटली नीचे आने का